କିଛି ବି ମାଗିବନି ରେ। ଶେଷ ଇଚ୍ଛା ଯେ ତୁ ହିଁ ମୋ ମୁହଁରେ ମୁଖାଗ୍ନି ଦବୁ ରେ ପ୍ରଭୁ। अरे क्या हेलु कहीं अरे शेष समय मो मुहरे टिके मुखाग्नि दे। प्रभु अरे प्रभु अरे एभली काम भाग्यर थिले मिले जाओ आको मुह टिके निया दियो ना वो एटा परिनी वो बिल्कुल परिनी काहे की परिबने। अरे दियो मु का कहूची तमे ताको मुखरे मुखाग्नि दियो। अरे दियो कहूची मुखटी मुखाग्नि दियो आको आत्मा शांति पाइले सिना मो बापा का आत्मा शांति पाइबो। अरे दियो नहीं वो एटा बिल्कुल परिनी। औ अहला मो एकर जाउछी तमे ताका मंगले टंका एमिति तुमको पागल कर देला जे शेषरे तमे एतो नीच अपेक्षा कर देलो। नहीं रे प्रभु नहीं ए टंका मते पागल करी नहीं रे। ए टंका मते पागल करी छी केवल तमरी मानन को भविष्य तो छोटा छोटा को बाटो चलेइबार आशा भरोसा आउ बाहाना करबा दरकार राजा तमे एमिति कर्म करी टंका रोजगार करिछ जे काली सकाळे मो सांग मानको आगरे मुह आउ से टंकारे मो गुड़ ऑपरेशन करबा अपेक्षा सारा जीवन पंगु होई रही जबा भलो। नहीं राजा नहीं तू सेमिति कहनी रे तू सेमिति कहनी इता नहले तो हे बापटे भी तो अड़ली सची मरी जीवनी किति आशा मु करिछि एई टंकारे तो बड़ भलो हबो। बिना आशा बाड़ी साजरे तू दुनिया दांडरे बाटो चलेबो स्कूल जीवो क्रिकेट खेलिबो। भलो अभिनय करिबार तमे आम भविष्य बढ़िया पे टक्का रोजगार करबो तो आम मारे लुच्च काली पड़ देलो। अरे देखो नहीं तू सेमिति कहनी रे तू सेमिति कहनी। निज भाई और निज पुअर भविष्य तमे से एत तलक खसी गल निज तम पलटी गल तमे करुटी तमे मो कथा चिंता कलोनी सब आशा भरोसा करो तमे से मसाड़ी न मुठाई पाउस सजाई देलो। अरे प्रभु प्रभु ए तुलसी अरे तबे कहीं की कांदुच 12 लाख टंकार अच्छे 12 लाख टंकार तमर भी 2 लाख भाग अच्छी तुलसी से 2 लाख टंकार तमे गहना किणब निजको सचेई हब ए सही परिसा लोक माने देखी जमिति कहिबे जमिति ताटका हेई जिबे देखो गोटे स्त्री ना सखा सिंद्र और स्वामी को नहीं गर्व करे एले अलंकार करे स्वामी जदि नहीं ताले हाथरे टंका नहीं कि मथरे सिंदूर नहीं ताले अलंकार पिंधि भी मो का अलंकार पिंधि भी मो बापा राजा से निरीह मनुष्यटा तुमर की दोष करिथिला कहीं कि तुमे मोर बंचई मो मां
क्षमा सजेई देल ये तुम एते त्याग कल शेषे तुम्हें कौ अधिकार विधवा सजेई देल बापा विधवा सजेई देल अरे वो तुलसी कहीं के विधवा हबो नहीं वो तुलसी के विधवा हबनी वो कौन सतरी मरी जाइछि मु तो एठी केवल अभिनय करूछि अभिनय पागल है ये ना कौन तुम्हें अरे कुकेई रो सुई मसाणी पर्यंत जाइछो आउ एई देबू भाई तम मोरे मुखाग्नि जाइछि तमे हम परिवार पई ऑलरेडी मरी जाइछो ये तो बस बेटी कोनी रे ए अरे तबे मारे जति तक विधवा करि तो हत भागिनीटा सिना किछि कहि परिबोनी हेले मने मने सेटा बहुत कांदिबो ए भाई बहुत कांदिबो से तमे जेतेबेले बंची खाऊ खाऊ मरी जाइछ भाउज विधवा मात्र सत्य कथा ना ये तबे मारे जति विधवा सचे दियोनी रे ये जमा विधवा सचे दियोनी आशा भाउज ए देबू आशा भाउज भाई तो मरी जाइछन्ती हम समिति पई आपण को हमें एबे विधवा सजेइबा तोमर से तू तो जाई तो बड़ भाई तोमर चल देखु जी भाउज को विधवा क्या की लगा तबे मत दाओ तो मुके में विधवा ए तुलसी ये पत्थर टा देहरे जेते मुंडो बड़े ये कंडीले कहण हेबो पत्थर टा किछि क्षति हबो भाई ए भाई बड़ा चोदा तमे मुंडो बड़ेले ई तमे रक्ताक्त हेई जीव तुलसी ई ठीक सेमिति ई मो गुटे तुठा पत्थर सेदिन मो तुमको कहितली ना मो होची गुटे वासी कन्या ए समय हम संकट मो पैसा तो कोन ए भाई जमा थोड़ी ना तमे मो कथा आखिर होतो नाही स्वप्न देखे तुम्हें वो तो संकट सिद्ध में नहीं देता वाची को तो संकट सिद्ध करे तो विधवा है जावनी केमिति अरे भाई देरी करना संध्या ही आसिलानी आमे समस्ते मड़ा सुनता जल्दी जल्दी गाथी पाजी काम सारी पुणी घर को जीवा ठीक कहि देबू आसो आसो भाउज बाबू भाई विधवा करि देबू Look
ते पावलं दिले जाणी बाबा आता सपदा